हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं अभिषेक पटेल और आप देख रहे हैं अभिषेक टेक प्लस यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बोया BY M1 माइक्रोफोन के बारे में। थोड़ा सा फोकस हो जाए। हाँ, बोया BY M1 माइक्रोफोन के बारे में, और इस वीडियो में हम इसका करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू। और उसके बाद में गाइस हम इसका इस वीडियो में क्वालिटी टेस्ट भी करेंगे कि नॉर्मल ऑडियो और माइक्रोफोन के ऑडियो में क्या ही अंतर होता है, कितना डिफरेंस आपको मिलता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात और गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए जल्दी से इसका चीट-फाट करते हैं, कि इसको खोलते हैं। सो गाइज, ये है हमारा बोया का BY M1 माइक्रोफोन, जो कि आपको ऊपर लिख रहा हुआ मिलेगा ही बोया, और यहाँ पर BY M1 माइक्रोफोन, और यहाँ पर कुछ इसका फोटो वगैरह दिया हुआ है। तो चलिए इसको जल्दी से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। और पीछे की तरफ से कुछ इस प्रकार से दिखता है गाइज बॉक्स, और थोड़ा सा मैं जूम आउट कर लेता हूँ, ठीक है। हाँ, तो पीछे की तरफ से कुछ इसी प्रकार से दिखता है गाइज बॉक्स। तो चलिए जल्दी से इसको हम लोग ओपन करते हैं। तो ओपन करने के लिए गाइज सबसे पहले तो यहाँ पर दिया हुआ है, हम लोग इसको ऐसे निकालते हैं, ठीक है, और इसको ऐसे हम लोग खोल लेते हैं, ठीक है। खोलने के साथ ही गाइस सबसे पहले आपको मतलब दिख जाता है इसके अंदर। मैं पहले तो खोल लेता हूँ। हाँ, सबसे पहले तो इसके अंदर आपको माइक्रोफोन ही दिख रहा है। तो और इसके अंदर एक पाउच भी है गाइस, ठीक है। तो और ये लगता है पेपर वर्क है, और इस डिब्बे के अंदर अब कुछ भी नहीं है, तो इसको हम लोग रखते हैं साइड में, ठीक है। और ये पहले तो गाइस आपको पेपर वर्क है, और ये गाइस बोया का मतलब ये क्या बोलते हैं उसको, पेपर है, जिसको मतलब यूज से आप मतलब इसको यूज करना सीख जाओगे, ठीक है। तो मुझे तो इसकी कोई ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो इसको हम लोग हटाते हैं। और ये है गाइस इसका वारंटी कार्ड, जो कि आपको खोना नहीं है, आपको अपने पास में ही रखना है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग रखते हैं साइड में। और उसके बाद में गाइस अगर हम बात करें तो इसके अंदर है एक मतलब पाउच के अंदर माइक्रोफोन, जो कि ये है, जो कि मैं इसको बाहर निकाल के ही पूरा दिखा देता हूँ। और ये इसका कुछ है, पता नहीं क्या है, ठीक है। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है बोया, ठीक है। इसको भी हटाते हैं। और उसके बाद में गाइज हम बात कर लेते हैं आपको मेन माइक्रोफोन के बारे में। तो माइक्रोफोन कुछ इसी प्रकार के दिखता है, ठीक है। और यहाँ पर ये मशीन है गाइज, जिसको यहाँ पर दिया हुआ है। अगर आपको मैं फोकस करके दिखाऊँ ज़रा सा, तो अगर ये फोकस हो जाए भाई प्लीज़, बहुत दिक्कत है यार DSLR से वीडियो बनाने में। हाँ, तो ये है गाइज, यहाँ पर और कैमरा पर करोगे तो कैमरा पर बैटरी यूज होगा गाइज। अगर आप ऐसे स्मार्टफोन पर कर देते हो तो इसका मतलब इसका इंटरनल जो बैटरी है वो यूज नहीं होगा, ठीक है। तो अभी आपको जो ऑडियो मिल रहा है गाइज, ये मेरे फ़ोन से मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर कोई भी मतलब फ़िल्टर वगैरह नहीं लगा हुआ है, तो मैं इसमें फ़िल्टर भी लगाऊँगा, और इसके अंदर फ़िल्टर भी दिया रहता है गाइज, ठीक है। तो उसके बाद में गाइज इसके अंदर और भी कुछ मिल जाता है, जो कि है आपको मतलब इसको मैं फाड़ ही लेता हूँ पहले तो। हाँ, उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है गाइस ये बैटरी, जो कि अगर आप कैमरा से वीडियो बनाते हो तो इसके लिए बैटरी लगाना पड़ेगा। तो इस बैटरी को रखते हैं साइड में। नेक्स्ट में हमारे पास आ जाता है गाइस यहाँ पर ये मतलब जो आपको शॉर्ट वगैरह में लगाने के लिए दिया हुआ है क्लिप, ठीक है। उसके बाद में गाइस नेक्स्ट बात कर लेते हैं फ़िल्टर के बारे में। ये है गाइस फ़िल्टर, जिसके मतलब वजह से आपको अगर हवा वगैरह चल रहा होगा पास में, तो हवा वगैरह का आपको मतलब नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी इसमें लगाया जाता है। और एक आखिरी चीज़ है गाइस, ये है, अगर आपको मतलब DJ वगैरह में मतलब लगाना है अपने माइक को, तो आप इसके माध्यम से लगा सकते हो, ठीक है। ये है मतलब जिसके माध्यम से आप लगा सकते हो, ठीक है। और गाइस पाउच में के अंदर और देखते हैं क्या क्या है। तो इसके अंदर एक है सिलिका जेल, जो कि है खाने वाला। मजाक कर रहा हूँ, खा मत लेना, ठीक है। ये खाने वाला नहीं होता है गाइस। इसको मतलब जो भी नमी होता है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए रखा हुआ है, तो इसको मत खाना, ठीक है। उसके बाद गाइस इसके अंदर कुछ भी नहीं है इस पाउच के अंदर, ठीक है। तो चलिए जल्दी से मैं इस आपको माइक का ऑडियो क्लिप सुना देता हूँ। सो गाइज, अभी जो ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है वो हो रहा है बोया BY M1 माइक्रोफोन से, जो कि मैंने लगा रखा है यहाँ पर कॉलर पे। सो गाइज, अभी आपको बताना है कि ये कितना ज़्यादा डिफरेंस हुआ है पहले के ऑडियो में और इस वाले ऑडियो में। पहले जो मैं रिकॉर्ड करता था गाइज, मैं अपने फ़ोन में रिकॉर्डर ऑन करके फिर मैं नीचे रख के फ़ोन को तब रिकॉर्ड करता था, इसलिए आपको एको ज़्यादा मिल रहा था गाइज। अभी मैं माइक्रोफोन ले लिया हूँ तो आपको ज़्यादा मतलब एको नहीं मिलेगा, और बैकग्राउंड वॉइस भी आपको बहुत ज़्यादा कम मिलेगा। तो गाइज आपको यही बताना है कि आपको अभी का ऑडियो कैसा लग रहा है। अगर आपको अच्छा लग रहा है गाइज तो कमेंट बताइएगा कि ये ऑडियो अच्छा लग रहा है गाइज। और कुछ ये इसी तरीके का था गाइज ये हमारा बोया का M1 माइक्रोफोन। तो अब मैंने आपको पीछे वाले क्लिप में मैंने दिखाई दिया कि डिब्बे में क्या क्या मिलता है, और आपको ऑडियो भी टेस्ट करा ही दिया। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और बाय बाय कहने से पहले एक बात और कि चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन पे सेलेक्ट कर देना, ताकि मैं फ्यूचर में जब भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, ताकि अगर वो भी सोच रहे होंगे बोया M1 लेने के बारे में तो वो भी इस वीडियो को देख पाएँ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, बाय बाय।